आज हम आपके लिए एक ऐसा विंडो एसी लेके आए हैं जिसका बिजली का खर्च भी बहुत कम है और इसकी जो है प्राइस भी बहुत रीजनेबल है। ये आपके 10 बाय 10 रूम के लिए बेहतरीन काम करेगा। अगर इनकी कंडीशन की बात कर ली जाए 10/10 कंडीशन है, बिल्कुल नए जैसे हैं। ऐसा लगा लें कि इनके साथ सिर्फ डिब्बे नहीं है। हाफ टन का विंडो एसी है। यहाँ से ये आपको ठंडी हवाएं देगा और यहाँ से ये हवा सक करता है। यहाँ पे इसका फिल्टर वाला पोर्शन होता है, यहाँ से आप इसका फिल्टर निकालेंगे, फिल्टर वॉश कर लेंगे। इजी टू ऑपरेट है, इजी टू यूज है। इस विंडो एसी की इंस्टॉलेशन बहुत इजी है। ये जो आपने फ्रंट वाली चीज है ये रूम के अंदर रखनी होती है, बाकी जो सारा पोर्शन है ये रूम से बाहर होगा। आपने इसे विंडो में दीवार में इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ से आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं। हाई कूल लो कूल का ऑप्शन है और यहाँ से आप इसका टेम्परेचर एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आप इस विंडो एसी को परचेज करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे आपको गैलेक्सी इलेक्ट्रॉनिक का नंबर और एड्रेस शो हो रहा होगा। अपना ऑर्डर बुक करवाएं या ब्रांच विजिट करें।